आपको मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपको कफ अधिक मात्रा में बन रहा है, तो कफ को कैसे कम किया जाए। कफ की मात्रा अधिक है तो सवेरे-सवेरे गुनगुने पानी का आप प्रयोग करें। उससे अंदर आप क कफ सूधा ये चुटकी भर ही डालना है। इसके अंदर दालचीनी, सौंठ है, हल्दी है और तुलसी भी है। तो ये आप चुटकी भर आप कफ कम करने के लिए डाल सकते हैं। साथ-साथ में शहद में भी आप ले सकते हैं। छोटा बच्चा हो 1 साल का तो शहद में आप उसे चटाएँ। शहद, चाय, दूध या गुनगुने पानी में आप इसका प्रयोग करेंगे तो कफ, साइनस संबंधी व्याधियों से मुक्ति मिलेगी। और उसके साथ-साथ ये अमृत तुषार, कफ सुधा के साथ-साथ अगर अमृत तुषार यह भी आप यूज़ करेंगे, यहाँ लगाना है तो इससे क्या हो जाएगा, साँस खुलकर ले सकते हैं। तो दोनों प्रोडक्ट्स जो है कफ सुधा और अमृत तुषार, दोनों प्रोडक्ट यह कफ व्याधियों के लिए रामबाण है, कफ व्याधियों के लिए सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट है यह। तो यह आप ऑर्डर कर सकते हैं, नीचे दिए हुए एक क्लिक के ऊपर आप